पाठ 12 घना पक्षी विहार। पोटली पाठ की पर्यावरण की क्षति, वनों के विनाश और प्रदूषण ने पक्षियों के जीवन के लिए संकट खड़ा कर दिया है। इसी कारण सरकार ने देश में पक्षी विहारों के विकास पर जोर दिया है। राजस्थान के भरतपुर जिले का घना पक्षी विहार एक ऐसा ही पक्षी विहार है। राजस्थान राज्य में स्थित भरतपुर का घना पक्षी विहार देश विदेश के पक्षियों के क्रीड़ा स्थल के रूप में विख्यात है। यह विश्व के श्रेष्ठतम पक्षी अभयारण्यों में गिना जाता है तथा हमें पक्षियों की घुमक्कड़ प्रवृत्ति की जानकारी देता है। हजारों विदेशी पक्षी प्रतिवर्ष एक निश्चित कार्यक्रम के अनुसार न जाने कब से यहाँ आ रहे हैं। उन्हें न किसी प्रकार के पारपत्र की आवश्यकता होती है और न किन्हीं अन्य अंतर्राष्ट्रीय नियम कानूनों का पालन करने की। वे तो यही कहते दिखाई देते हैं, हम स्वतंत्रता के जाए हैं, मुक्त हमें रहने दो, जीवन की धारा में हमको आत्मभाव से बहने दो। घना पक्षी विहार में केवला देव के नाम से प्रसिद्ध भगवान शिव का एक प्राचीन मंदिर है। इसलिए इस गहन वन का पुराना नाम केवला देव का घना आज भी प्रचलित है। 1 शताब्दी पूर्व भरतपुर नरेशों द्वारा इसे एक आखेट वन के रूप में विकसित किया गया था। 29 वर्ग किलोमीटर के इस क्षेत्र को छोटे छोटे बांधों में विभाजित किया गया है। इसमें शिकारगाह एवं कच्ची पक्की सड़कों का जाल बिछाया गया है। उस काल में यहाँ मुर्गाबियों का बड़े पैमाने पर शिकार होता रहा था। पक्षी विहार में लगे एक शिलालेख में सन 1902 से 1964 तक के शिकार का इतिहास लिखा हुआ है। 12 नवंबर 1938 को यहाँ एक ही दिन में 4273 निरपराध पक्षियों का बेरहमी से शिकार किया गया था। देश के स्वतंत्र होने पर पक्षियों को बचाने की आवश्यकता अनुभव हुई, इसलिए राजस्थान सरकार ने 13 मार्च 1956 को इसे पक्षी अभयारण्य घोषित किया। तभी से यह पक्षी विहार पक्षियों के संरक्षण, प्रजनन एवं अध्ययन के लिए संरक्षित वन क्षेत्र है। यहाँ पशु पक्षियों के शिकार पर प्रतिबंध है। 27 अगस्त 1981 को भारत सरकार द्वारा इस पक्षी अभयारण्य को राष्ट्रीय उद्यान का स्तर दिया गया और सुरक्षा के लिए इसके चारों ओर पक्की दीवार बना दी गई। यूनेस्को द्वारा इसे विश्व धरोहर घोषित किया गया। राज्य के वन विभाग की ओर से यहाँ पक्षियों की देखभाल के लिए कर्मचारी नियुक्त हैं। ये पशु पक्षियों की देखभाल के अतिरिक्त पर्यटकों को आवास, यातायात, अवलोकन तथा छायाकारों को चित्र खींचने की सुविधा प्रदान करते हैं। पर्यटकों के भ्रमण हेतु पक्षी विहार में 40 किलोमीटर लंबाई की सड़कें बनी हुई हैं। पक्षी फोटोग्राफी की दृष्टि से घना अत्यंत उपयुक्त स्थल है। अनेक दुर्लभ जल पक्षी यहाँ सरलता से कैमरे में कैद किए जा सकते हैं। घना पक्षी विहार वर्षा ऋतु के आरंभ से वसंत ऋतु के अंत तक सैलानियों का स्वर्ग बना रहता है। इस अवधि में इसके लगभग 11 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में 1-1.5 मीटर गहरे पानी का सागर सा लहराता रहता है। इस प्राकृतिक झील में क्रीड़ा करते पक्षी दर्शकों का मन मोह लेते हैं। पक्षियों को अति निकट से देखने के इच्छुक पर्यटकों के लिए इस झील में नौका विहार की व्यवस्था भी है। इस छिछली झील का आधा क्षेत्र चारों ओर से दलदली है। इसमें उगी लंबी घास तथा किनारों के बबूल, बेर, कदम्ब आदि के पेड़ जल पक्षियों को दूर से ही आमंत्रित करते दिखाई देते हैं। यहाँ शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के पक्षियों के लिए प्रचुर मात्रा में भोजन सामग्री उपलब्ध रहती है। पक्षियों को भोजन, प्रजनन, संचरण और आवास की दृष्टि से यह स्थल अत्यंत प्रिय है। पक्षी विज्ञानियों द्वारा इस पक्षी विहार में 375 जातियों के पक्षियों की गणना की जा चुकी है। इनमें 240 किस्म के प्रवासी पक्षी हैं। विदेशों से लगभग 110 जातियों के हजारों पक्षी प्रतिवर्ष यहाँ आते हैं। बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के अध्ययनकर्ताओं द्वारा गत वर्षों में यहाँ हजारों पक्षियों को पैरों में एल्यूमिनियम के छल्ले पहनाकर छोड़ा गया है। प्रत्येक छल्ले पर पक्षी का मूल स्थान एवं उसकी संख्या अंकित होती है। इन छल्लों से पक्षियों की यात्रा दूरी का पता चल जाता है। सन 1967 में यहाँ का छल्ला पहने एक पक्षी
4600 किलोमीटर दूर रूस के लेंस्की नामक स्थान पर पाया गया था। जिस प्रकार घना पक्षी विहार में चिन्हांकित हजारों पक्षी रूस में देखे गए, उसी प्रकार रूस के चिन्हांकित पक्षी घना पक्षी विहार में पाए गए हैं। भारत के विभिन्न स्थानों से आने वाले पक्षी तो जुलाई की प्रथम वर्षा में ही यहाँ वृक्षों, झाड़ियों और घास में अपने घोंसले बनाने लगते हैं और वंश वृद्धि करने लगते हैं। यहाँ की विशाल जलराशि में विहार करती मुर्गाबियां, हंस एवं बतखें, उथले पानी में ध्यान मग्न खड़े बगुले एवं सारस, आकाश में उड़ते तथा वृक्षों पर मंडराते रंग बिरंगे जल पक्षी और उनका कलरव अत्यंत मनोरम दृश्य उत्पन्न करता है। शरद ऋतु में साइबेरिया, ताशकंद, मंगोलिया, तिब्बत, चीन, अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, ईरान तथा जर्मनी के बहुरंगे हजारों पक्षी सर्दियां बिताने यहाँ आते हैं और ग्रीष्मारंभ होते होते लौट जाते हैं। उस समय तक उनके देश में बर्फ पिघलने लगती है। अप्रैल तक लगभग सभी विदेशी पक्षी यहाँ से चले जाते हैं। सुदूर साइबेरिया के बर्फ से सफेद सारस, भूरे कालहंस तथा अनेक प्रकार की बतखें आदि पक्षी बड़ा दिन मनाने भरतपुर आते हैं और ब्रज की होली का आनंद लेकर लौट जाते हैं। साइबेरियाई सारस आकार में भारतीय सारस के समान होते हैं, किंतु उनका रंग बिरंगा रूप नयनाभिराम होता है। इनकी चोंच और पैर लाल तथा चमकीले होते हैं। उड़ने पर पंखों के अगले भाग काले दिखाई देते हैं। इनको आकाश में अंग्रेजी के वी अक्षर की आकृति में उड़ते देखा जा सकता है। तुरही जैसी इनकी तीखी किंतु सुरीली बोली अत्यंत कर्णप्रिय होती है। इस पक्षी विहार में आने वाले विदेशी पक्षियों में राजहंस, सुरखाव, चकवा चकवी, सींग पर, पीसन, बेशुर, नीलसिर, चुपका, चहा, अबाबील, तिलेर, चातक आदि प्रमुख हैं। पक्षियों के अतिरिक्त नीलगाय, चीतल, काले हिरण, सांभर, सुअर, वनगाय, अजगर आदि भी यहाँ स्वच्छंदता से विचरण करते हैं। जरक, सेही, सियार, वनबिलाव, बिज्जू, ऊदबिलाव, नेवला, खरगोश आदि भी यहाँ पर्याप्त संख्या में हैं। सारसों की नृत्य लीला, बया की नीड़ निर्माण कला, हंसों की मदमाती चाल, पनडुब्बी की सर्पसम ग्रीवा की हरकतें, हवेसियों की आखेट प्रक्रिया, चकवा चकवी की रात्रिकालीन विरह वेदना, जल कौओं की गोताखोरी, बगुला भगत की दगाबाजी, पपीहा की पियो पियो, कोयल की कूक, चातक की चोटी, सोन चिड़िया की कजरारी आंखें, हिरणों की छलांगे, चीतलों की सुंदर काया और आलसी अजगर की मस्ती भरी नींद को कलम या वाणी से व्यक्त नहीं किया जा सकता। यहाँ तो स्वयं ही आकर कैमरे, वीडियो कैमरे और ऑडियो रिकॉर्डर से इनके सजीव चित्र लेकर एवं स्वरबद्ध कर रसानुभूति की जा सकती है। बात सीख की पक्षियों के प्रति प्रेम, राष्ट्रीय कर्तव्य, प्रकृति प्रेम, पर्यटन का आनंद, पर्यावरण संरक्षण, ज्ञानवर्धन।